कुमार जी आज हमारे साथ, इनका बेसिकली एक्सीडेंट हुआ था जी। जिसमें कंधा इनका उठ नहीं रहा था। जी। कंधा से दिक्कत हो गई थी, सर्वाइकल की भी दिक्कत थी। अब धर्मेंद्र जी आपका कितनी बार इलाज हो चुका है यहाँ पे? 4 बार। अब हाथ आपका उठ नहीं रहा था, अब आप हाथ उठा के दिखाइए, पीछे ले जाके दिखाइए, पीछे पूरा ऐसे दिखा दीजिए वीडियो में, ऐसे पूरा हाथ जा रहा है। अब ठीक है ना? हल्का फुल्का दर्द बचा है, वो धीरे धीरे आपका 1-2 बार और देखेंगे तो चीजें खत्म हो जाएगी। आप संतुष्ट हैं ना इलाज से? बिल्कुल कुछ बोलना चाहेंगे? एकदम संतुष्ट है ना। कहाँ से आते हैं आप? भीतर गाँव से। रायबरेली। चलिए, अनूप के दोस्त हैं। हाँ, मेरे दोस्त। अभी अनूप भी पीछे खड़े हैं।